भैया लड़कियां भी पैसा कमा रही हैं, लड़के भी पैसा कमा रहे हैं। लड़कियां अपनी जिंदगी जी रही हैं, लड़के कुछ उखाड़ नहीं पा रहे हैं। लड़कियां 10,000 कमाने के बाद भी अपने शौक पूरे कर रही हैं, लड़के 50,000 कमाने के बाद भी भीख मांग रहे हैं। लड़कियों की सैलरी आ रही है, लड़कियां शॉपिंग कर रही हैं, मेकअप खरीद रही हैं, ब्यूटी पार्लर जा रही हैं, आईब्रोज फोरहेड बनवा रही हैं। वहीं लड़कों की सैलरी आ रही है, लड़के सबसे पहले अपना कर्जा निपटा रहे हैं। लड़कियां खूबसूरत दिखने के लिए किसी भी हद तक चली जा रही हैं, वहीं लड़के इतने ज्यादा परेशान है कि गुस्से में अपना टकला करा रहे हैं। लड़कियां अपनी स्कूटी में फुल पेट्रोल भरा रही हैं, वहीं लड़के 50 रुपए का तेल डलाने के बाद बोल रहे इतने में तो चांद तक पहुंच जाए। चौक लगा दी तो सूरज तक। फुल बोल बच्चन है हम लड़कों के पास। हम लड़के चाहे जो कुछ जितना भी कर लें, रहना बर्बाद ही है। बस खत्म, कुछ नहीं होने वाला। कमा